स्प्लिट एसी है, कूलिंग सारा कुछ ठीक है, सब कुछ ओके है। इसमें फैन, आउटर का जो फैन है उसमें साउंड आ रहा है, कूलिंग भी कर रहा है, सब कुछ कर रहा है, लेकिन ये फैन जो चल रहा है, फैन के मोटर में जो बैरिंग है उसमें साउंड है, इसलिए कस्टमर को प्रॉब्लम हो रहा है यूज़ करने में। कूलिंग तो बेस्ट कर रहा है, कूलिंग प्रॉब्लम नहीं है। ये मोटर है ना, मोटर में साउंड है, मोटर चेंज कर देंगे। रिपेयर तो नहीं है, बेयरिंग प्रॉब्लम, मोटर चेंज करना है, मोटर रिप्लेस करना है। रिप्लेस है। हाँ, एक ऑर्डर है, वहाँ से खोल के इसमें लगाना है, सेम टू सेम ऑर्डर है। कूलिंग तो बेस्ट है, मैं चेक किया था अंदर में, कूलिंग बेस्ट है। मोटर, ये मोटर चेंज किसी और मशीन से मोटर खोल लिया हूँ, सेम टू सेम मशीन था, तो ये डिफेक्टिव है, ये न्यू है, मतलब है ये, मतलब चला हुआ है मशीन, मोटर है, कंडीशन में ये है मोटर। इसमें सेट करना है, इस मोटर में, ये मोटर जाम है, फिर बहुत आवाज़ करता है ये मोटर।